सिर्फ लाइट में ये तो इसमें आवाज़ नहीं है। ये समस्या हमको विक्रांता में आई थी, तो उसका हमने क्या किया था, गियर जो होता है इसके अंदर जो सेल्फ गरारी, उसको हमने हटाया था, तब सही हुआ था। तो हम इसका भी सेल्फ गरारी एक हटा करके तब देखते हैं क्या वही से आवाज़ है या और कहाँ से आवाज़ है, वो आपको बताते हैं। लेकिन ये आवाज़ आई तो बहुत देर बाद चलाने के बाद समझ में आया, चलाने पर और खड़ी रेस गाड़ी रेस लेने पर भी आ रहा है इस समय। और ये परमानेंट नहीं आता, कभी कभी आता, कभी कभी बिल्कुल नहीं आता। तो ये सिस्टम यहाँ से आवाज़ आ रहा है, इसको हम बताते हैं कहाँ से क्या प्रॉब्लम है। पहली गाड़ी है, अभी तक कोई रिसर्च नहीं किया, और इसको चेक करते हैं क्या यही प्रॉब्लम है या अलग प्रॉब्लम है। ठीक है, बाहुबली है, कह रहा है कि बस तो निकल रहा, ऐसे निकालो निकल जाएगा। देख रहे हैं ला प्लास्टिक। मेरे मित्र यहाँ पर इतनी जाम हो गई और ये इसका जाम हो गया, रोलर की वायरिंग वायरिंग सब खराब। इसमें ये समस्या थी, पहले इसी को चेक करते हैं, वायरिंग लगाते हैं। और यहाँ पर भी है पूरा जाम, ऑयल ना पहुँचने की वजह से प्रॉब्लम हुआ है। और वायरिंग अंदर से भी जैसे लगता है कि ऑयल नहीं पहुँचे, इस तरह की समस्या हो रही है। ठीक है, तो ये समस्या है, अंदर तक ही सूखा सूखा है। इसको यानी चेक करते हैं कहाँ से क्या प्रॉब्लम, वायरिंग मिल जाए तो लगाते हैं, फिर दिखाते हैं। मेरे मित्र इसमें नई वायरिंग डाल दिया है, पुरानी वाली निकाल दिया है, और पुरानी वाली ये है। ठीक, अब इसको लगा के चेक कराते हैं कैसा क्या है, फिर आपको बताते हैं प्रॉब्लम सही हुआ या नहीं हुआ, जैसे आगे आपको। मित्र इसको बना दी गई, कंप्लीट कर दी गई है, और उसके साथ साथ अब इसका साउंड देखें। जो साउंड पहले आ रहा था, अब आप देख लीजिए किस तरीके से बिल्कुल फर्स्ट क्लास साउंड। कोई जो कि मेरे मित्र ये बहुत समय से भैया परेशान थे और टेक्निकल प्रॉब्लम थी, और बहुत सारी जगह दिखाए भी मैकेनिक लोगों के पास। तो आप ये भैया बोले कि इसमें बहुत ज़्यादा खर्चा बताया था उन्होंने। आपने दिखाया था भैया कहीं? हाँ दिखाया था, साकेत नगर में। क्या कहा? कह रहे हैं कि फुल इंजन बनेगा, 7,000 का खर्चा आएगा। मेरे मित्र देखो, जब कभी भी आपको ऐसा लगे तो आप सिर्फ इसमें जैसे हमने बताया, सिर्फ इसका मैग्नेट साइड का वायरिंग और उसके गियर, वही आपको चेक करना है। छोटी सी जानकारी थी, बताना चाहा। वीडियो पसंद है लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों।